लड्डू, ये मम्मा के बालों में लगाने वाला रबर बैंड है। आप इसको क्या, इसको मुंह में लगा के खेलते हैं क्या? ये देख लो जरा इसको, ये मम्मा के रबर बैंड से खेल रहा है। लड्डू बेटा, ये मैं बालों में लगाती हूँ इसको, आप ऐसे क्यों ले रहे हो? लाओ मम्मा का बैंड दे दो मेरा बच्चा, लाओ दे दो। ये खेलने वाली चीज नहीं है लड्डू, लाओ लाओ दे दो। अरे लड्डू नहीं, प्लीज लाओ, मम्मा का बैंड है ये, मम्मा बालों में लगाएगी। लाओ दे दो, मम्मा के बाल खुले हुए हैं ना, अच्छे नहीं लगते। लाओ दे दो दे दो दे दो, लाओ दे दो दे दो लड्डू। देखो दे, अच्छा बच्चा है लड्डू, अब भी दे देगा। लाओ लाओ, हाँ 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 हाँ, शाबाश, दो दे दो बेटा, दे दो दे दो ना, दे दो ना लड्डू, ऐसे मत करो ना बेटा, मम्मा के बाल खुले रहेंगे, फिर मम्मा मम्मा बालों में कैंची लगाएगी। दे दो, तुम अच्छे बच्चे हो ना लड्डू। लाओ दे दो दे दो लड्डू।